प्यारे बच्चों, आज हम डेयरी फार्म के मुकम्मल विजिट करेंगे। तो चलिए आइए क्या क्या काम करते हैं तो देखें। ट्रैक्टर के ज़रिए हम पहले अपनी फसल लगाने वाली ज़मीन पे क्या काम कर रहे हैं। स्टेप हो गया। अब हमने इस पर डालने हैं बीज। तो चले बीज डालते हैं। इसके लिए सारे ज़मीन पे हम बीज डाल देंगे। इस पे पानी डालते हैं वाल के ज़रिए। सब ज़मीन को पानी डाल दिया। कुछ ही दिनों में देखिए किस तरह फसल निकल आते हैं। अब फसल जैसे ही पक गए तो अब हमें इसमें काट देना है बड़े से छारी के मदद से। तो देखिए सारे हमने काट दिए हैं। सन भी हैप्पी है। अब हमने इसका एक एक करके इसका गट्ठा बनाना है। तो हम इसका गट्ठा बनाते हैं। तो कर दिया। अब हमने जो है ना ये काऊ को शिफ्ट करना है किसी कहीं और। तो चलो काऊ को ले चलते हैं। देखिए इसको नहलाना है, कितना गंदा हो रहा है। तो इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके जो है ना ब्रश से इसके ऊपर के गंदगी को साफ करते हैं। चलो साफ हो गया। अब हमने इसके जो है ना अंदर छोटे छोटे जो कीड़े हैं उनको ख़त्म करना है, उनको मारना है। तो ये हम एक एक करके सब मारते हैं ताकि इसको तकलीफ ना हो। अपने जानवरों का ज़रूर ख्याल रखिए। इसके ऊपर लगाने थोड़ा सा क्लीन करने के लिए। हम इसको अच्छे से रगड़ रगड़ के नहलाएंगे। तो देखिएगा पूरे जिस्म को झाग बना दिया है। अब शावर से हम इसको साफ करेंगे सारे झाग को। काऊ भी हैप्पी है। चलो इसने नहा लिया, फ्रेश हो गया। हम इसको खिलाते हैं। तो इसे जो जो फरमाइश करनी एक एक करके हम उसको खिलाएंगे क्योंकि अब इसके खाने का टाइम है। बस कर लो, कितना खाओगे। तो चलो खा लिया है। अब हम इसका पेट भर ले इसको सजाते हैं। वाह अमेजिंग। दूल्हा राजा बना रहे इसको, नहीं बल्कि दुल्हनिया। हाँ जी, तो अब हम दूध धोते हैं क्योंकि खिला पिला दिया, तैयार भी कर दिया। तो अब दूध भी धोना है, कुछ फ़ायदा हमें भी हो। दूध धोने के बाद हम दूध को डब्बे में भर के आगे पहुंचाएंगे। तो गाड़ी पेट्रोल पंप पे आ गया। पेट्रोल भरने के बाद फुल स्पीड में गाड़ी आगे जाएगी। प्यारे बच्चों, आपने आज डेयरी फार्म का फुल विजिट कर लिया। किस तरह हम एक एक स्टेप में सिखाते रहे, किस तरह किसको खिलाना है, किस तरह नहलाना है और दूध धोने के बाद उसको सजाना है। सब कुछ कर लिया है। तो इस तरह हफ्ते में एक दफ़ा ज़रूर अपने